अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स ऑफ CS351 लैब इंट्रोडक्शन टू AI लैब. दिस इज़ योर फर्स्ट इंट्रोडक्शन विद मी आफ्टर योर मिड टर्म्स एंड सिंस यू लेफ्ट फॉर योर मिड टर्म ब्रेक्स. सो आई एम जस्ट गोइंग टू एड अ फ्यू थिंग्स हेयर. फर्स्ट ऑफ ऑल टॉकिंग अबाउट हाउ आई विश टू टेक दिस कोर्स फॉरवर्ड सिंस दिस इज गोइंग टू बी ऑनलाइन. My intentions are that I'm going to take 5 more labs since you have completed until lab 8 or lab 7 actually before the exams, and now you only have 5 more labs that are remaining. So I'll be taking 5 more labs including today's lab. Your overall grading would be like I'll upload the lectures every week on probably Wednesday before your possibly one day before your actual lab. And then we'll have some lab time where you're supposed to complete the exercises that will be given to you at the start of the lab, and you'll be given probably 2 hours, 2 to 3 hours maybe to complete the exercises. Your main task would be to complete them within 2 hours or whatever has been done until the 2 hours. Sayyid Arsalan or TA would basically take care of taking the lab exercises and marking them for you. And each week you can always contact me back if you have any queries about the lectures within those 24 hours, and I'll try to answer them as soon as possible in case there's any confusion in the lecture. The lecture notes, as you can see, will be in English, and I'll be generally speaking in English as well. But I'll be mixing a lot of Urdu as well, so that we understand each and everything that is being done. So the lectures will not be precisely in, let's say, English only, so that it's understandable for all of us. Okay, having said that, let us come to the current lecture, which is on adversarial search strategies. And this is going to be your one lab, and you'll be given the lab exercises at the end of this lecture already. But from next time on, or maybe Arsalan might, I might not give the exercises at the end of this lecture, and you might get them at the start of the lab. So anyway, let's start with the lecture. So what are adversarial search techniques, right? So the question is very fine, and as you can see in the figure, it's basically there are two robots that are playing against each other, or a person playing against a robot. And it's the strategy, the search strategy that is going to be used is going to be very different from the search strategies that you have seen so far. The different optimization strategies, the genetic algorithm and the simulated annealing, etc. That you have seen already. You've already seen the neural networks. So in all those particular problems or instances, the main thing was that it was a single player that was playing the game. And in adversarial search strategies, it's basically two players who are playing against each other. Another thing is that this is basically lecture 6 in the course CS352. So I'll also upload the links of those. I think it would be very interesting for you guys to, in particular, to go and see lecture 6.2 and 6.3, which is about minimax algorithm and which is about alpha beta pruning. And I think those will help you out in terms of getting this lecture getting the theoretical background to this lecture more or less, as well as how to implement the both the algorithms. But I'll still kind of work with them in this lecture throughout. So don't worry about the theoretical side too much. Right. So having said that, adversarial search techniques are very interesting because if I have to come up with the learning objectives, we have to come, you should, after the successful completion of this lab, you should be able to learn how to formulate such problems that arise when we try to plan ahead in a world where other agents are planning against us. So it's a multi-agent world. Two or more agents are playing, and they are basically playing as adversaries. They're not friends. They're not trying to help each other. They're trying to, one is trying to win, and of course both are trying to win, but
winning means that the other guy will lose. So that kind of environment is called adversarial search environment. And in that environment, it's basically the search technique that will be used. We are going to study very simple ones, or two of the very simple techniques that we can use. It's basically one technique, Minimax, but then there's a way we can speed up our algorithms. And that part we can always do using the adversarial search techniques and alpha beta pruning. So the pruning techniques will also be discussed here. So after the successful completion of this lab, you'll be able to explain the basics behind adversarial search problems, like I've said, and when they are applicable. So you need to understand when it is a game and when it is a competitive environment, and when it is not. You need to be able to differentiate between it. Okay, the other part being, we need to apply algorithms and techniques designed for adversarial search problems. For example, we should be able to apply the Minimax algorithm and implement it as well. Similarly, we should be able to minimize the search space using pruning techniques. And then specifically, I'll be talking about the alpha beta pruning anyway. Okay, so what you need to do is, you need to read out the handout carefully. And you must have a Python software where you can kind of... the implementation is not part of this lecture, really. I'm not going to show you the Python implementation here. But you can always search it out, and you know, there are so many softwares that implement it, and you need to kind of find it maybe, or run it along the way as you wish. It's all up to you. But your main job should be that you should have a Python ready computer and you should be able to use it throughout. And the other is the same thing. Okay, so what are we going to discuss in this particular lab? The main thing that I'll be discussing would be what is a game and why a game is interesting for AI, and from the point of view of AI, why are we studying these games. Okay, then the important thing is how to formulate problems and relate to game and how to describe them. Then what is a game tree? Finally, what is a search tree? And then we need to find what strategies exist using which we can kind of find the optimal solutions or the optimal position for our game. And then of course you have got an algorithm called the Minimax algorithm. I'll be introducing that algorithm to you in this particular lab. And then I'll be talking about the alpha beta pruning and the pruning algorithms that exist. And finally, you'll have two exercises that will be given to you by RTA Sayyid Arsalan. Okay, so what about adversarial search algorithms? Kyun padhe adversarial search algorithms ko? The basic idea ye hai ki abhi tak aapne uninformed or informed search algorithms padhe hain, aur usme jo specific baat thi wo ye thi ki सिर्फ एक बंदा था जो खेल रहा था, ठीक है, सिंगल पर्सन दैट वाज सपोज्ड टू सर्च, और उसमें आपने जो है तमाम पॉसिबल सर्च सॉल्यूशंस देखने थे. द सेम वाज प्रोबेबली फॉर जेनेटिक एल्गोरिथम्स एज वेल एज फॉर द अदर टेक्निक्स एज वेल, जो कि लोकल सर्च टेक्निक्स हैं. उसमें भी व्हाट यू सी एज अ कॉमन थिंग इज दैट देयर इज जस्ट वन पर्सन दैट इज प्लेइंग, उसमें कोई दूसरा उसके खिलाफ नहीं खेला. देयर वी डोंट नीड टू कंसिडर द जो दूसरे एजेंट के या दूसरे बंदे के एक्शंस हैं, उनसे इसमें हमें फ़र्क नहीं पड़ रहा था, ठीक है. आप हर स्टेट से, अगर आप अगर आप सुडोकू की एग्जांपल लें, या आप एट क्वींस प्रॉब्लम लें, या जितनी भी दूसरी प्रॉब्लम्स आपने देखी अभी तक, उन सारों में इट वॉज जस्ट यू हु वॉज प्लेइंग इट, ठीक है. आपकी एक आपकी अपनी करंट मूव से नेक्स्ट मूव पर फ़र्क पड़ता है, लेकिन आपकी मूव किसी और की मूव से डिक्टेट नहीं हो रही. Everything is in control when you're deciding it. अच्छा, लेकिन जब दो या दो से ज़्यादा लोग खेल रहे हों, टीम्स ऑफ रोबोट्स हों या प्लेयर्स हों, तो उसमें सेकंड प्लेयर की जो इन्वॉल्वमेंट है उससे काफ़ी असर पड़ता है, ठीक है. उसकी हर मूव जो है वो हमें इफेक्ट कर रही होती है. सो द मेन क्वेश्चन हियर वुड बी डैट इन प्रेजेंस ऑफ अ कॉम्पिटिटर इन अ कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट, हाउ आर वी गोइंग टू टैकल द प्रॉब्लम ऑफ फाइंडिंग द मोस्ट ऑप्टिमल मूव, द मूव in which you maximize your own chances and you minimize the chances of the other guy winning it. ठीक है, जो कॉम्पिटिटिव environment है तो जाहिर है कि only there's only one winner effectively. तो ये जो option है
This is basically called the adversarial search algorithm. और इसमें जो है हम आई डिवाइड दिस इनटू टू डिफरेंट लैब्स. इसमें हम दो लैब्स करेंगे इस पर्टिकुलर एडवर्सरी सर्च टेक्निक पे. जो पहली लैब है उसमें हम मिनीमैक्स एल्गोरिथम कवर करेंगे कम्प्लीटली, ठीक है. और सेकंड लैब में जो है उसमें मैं अल्फा बीटा प्रूनिंग आपको करवाऊंगा. द रीज़न बीइंग दैट मिनीमैक्स जो है, ऑल्दो हम CS352 कोर्स के अंदर जो बच्चे में से CS352 पढ़ रहे हैं, दे आर ऑलरेडी वेरी वेल अवेयर ऑफ द एडवर्सरी सर्च टेक्निक्स एंड एल्गोरिथम्स. लेकिन आप लोगों के लिए आई जस्ट डिवाइड इनटू टू, वरना एक ही लैब के अंदर दोनों टॉपिक्स करवाना स्पेसिफिकली जब आपने क्लास में नहीं किया बहुत मुश्किल हो जाएगा. एनीवे, सो लेट्स स्टार्ट विद द व्हाट इज़ अ गेम. गेम को अगर मैं सिंपल वर्ड्स में एक्सप्लेन करूँ, आई एम नॉट गोइंग टू गो इनटू द इंग्लिश डिटेल्स हियर, इट इज रिटन ऑफ कोर्स, यू मस्ट हैव ऑलरेडी रेड इट एंड अंडरस्टैंड इट वेरी वेल. गेम जो है वो इसलिए हमारे लिए इंटरेस्टिंग है कि बेसिकली हमारे टिपिकल प्रॉब्लम से बहुत हट के हैं, डिफरेंट हैं. हमारे टिपिकल प्रॉब्लम के अंदर हम बेसिकली रूट ऑप्टिमाइज कर रहे होते हैं, पाथ ऑप्टिमाइज कर रहे होते हैं, सिंगल प्लेयर ऑप्शन है सारी, ठीक है, जिसमें दूसरे का जो इंटरेक्शन है, दूसरे का जो इफेक्ट है वो हम पे नहीं आ रहा होता. अगर आता भी है तो पॉजिटिव है. पॉजिटिव का मतलब ये है कि बेसिकली टू गाइज आर कोलैबोरेटिंग टू विन अ गेम फॉर एग्जांपल, ठीक है, या विन टू डू अ टास्क. एक टास्क है जिसमें रोबोट्स आपस में इकट्ठे कोलैबोरेट कर रहे हैं, एक स्वॉर्म बनाया हुआ है, ड्रोन्स हैं जो इकट्ठे चल रहे हैं, एंड देयर मेन एम इज टू यू नो हेल्प ईच अदर. वो एक डिफरेंट सिनेरियो है. बट व्हाट अबाउट द केस कि जब बेसिकली आपने अपने लिए मैक्सिमाइज करना है, यू हैव टू विन द गेम, एंड विनिंग द गेम बेसिकली मीन्स दैट अदर गाइस गोइंग टू लूज इट. तो ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग सा एआई में सिनेरियो बन जाता है. एंड बिकॉज ऑफ दिस पर्टिकुलर सिनेरियो जो ये बन रहा है, ठीक है, जिस तरह आप अगर टेनिस खेलें, अगर आप सॉकर खेलें, जाहिर है सॉकर में वन टीम इज गोइंग टू स्टॉप देयर ओन गोल्स एंड डू देयर द गोल्स फॉर देमसेल्व्स, ठीक है. ऑन द अदर हैंड इट्स नॉट ऑलवेज ट्रू फॉर ईच एंड एवरी गेम. तो अब ये जो सारा सिलसिला है, ये जो कॉम्बिनेशन ऑफ क्या कहते हैं सिनारियोज बन सकता है, ठीक है, आपने एक मूवली उसके अगेंस्ट ओपोनेंट के पास चॉइस है और ओपोनेंट हैज़ टू मिनिमाइज इट, ठीक है. तो ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग सिनारियो है. इसीलिए आई थिंक ए आई के अंदर जब हम बात करते हैं तो इट बिकम्स वेरी इंटरेस्टिंग. अच्छा, लेकिन एक छोटी सी प्रॉब्लम है. जो बाकी सर्च प्रॉब्लम्स है ना, जो सिंगल सर्च या राउटिंग प्रॉब्लम्स थी, वो तो ऑलरेडी हार्ड थी, बट गेम्स एक उससे भी अगला लेवल है. गेम इसलिए उसका अगला लेवल है क्योंकि इफ़ यू लुक एट द डेप्थ फैक्टर्स एंड ब्रांचिंग फैक्टर्स ऑफ रियली सिंपल गेम्स, ठीक है, इट बिकम्स ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल टू गो थ्रू देम रियली क्विकली, ठीक है. सो लेट्स से कि अगर हम गेम ऑफ चेस की बात करें, विच इज़ माई फेवरेट गेम एज यू ऑल नो ऑलरेडी, तो चेस में जो एवरेज ब्रांचिंग फैक्टर है वो अबाउट 35 है. यानी हर एक नोड के अगेंस्ट आपके पास 35 डिफरेंट मूव्स पॉसिबल हैं. और गेम जो हैं वो टिपिकली अगर आप वर्ल्ड क्लास प्लेयर्स की बात करें तो वो 50 मूव्स तक जाती हैं. सो यू आर इफेक्टिवली सर्चिंग 50 raised to power 35. आप इस रेंज में सर्च कर रहे हैं, ठीक है. और ये रफली जो बनता है तकरीबन 35,100 मूव्स बनती हैं, या अगर हम इसको नंबर ऑफ नोड्स की फॉर्म में देखें तो ये 10,154 डिफरेंट नोड्स बनते हैं, ठीक है. और उसमें जो यूनिक नोड्स हैं, जो डिस्टिंक्ट नोड्स हैं, वो सिर्फ 1040 हैं. तो इस सर्च स्ट्रेटजी को 10^54 है या 35^100 बनता है ये ऑलमोस्ट, ठीक है. तो 35^100 का मतलब है कि दिस इज़ इन अनथिंकेबल. द नंबर ऑफ एटम्स इन द यूनिवर्स आर 10^80. और ये जो फिगर बन है 10^154, तो दिस इज़ जो यहाँ पे एक्चुअली 10^ है, दिस इज़ स्लाइटली इनकरेक्ट, 10^154 है ये. तो दिस इज़ मोर देन द नंबर ऑफ एटम्स डेट एग्जिस्ट इन द वर्ल्ड, ठीक है. नंबर ऑफ एटम्स हैं वो भी से कम है. तो इससे आप अंदाज़ा कर लें कि कितना ये टफ और हार्ड प्रॉब्लम है इसको सॉल्व करना. इस वजह से, क्योंकि इसका सोल्यूशन जो है वो बहुत मुश्किल है, इसके प्योर सर्च की फॉर्म में करना मुश्किल है, तो हमें जो है इसको वी हैव टू ऑप्टिमाइज इट. और ऑप्टिमाइजेशन के लिए अगर हम देखें तो
और एक और भी बात है, अनदर थिंग इज कि अगर आप चेस की बात करें फॉर एग्जांपल, चेस एक टाइम्ड गेम है, यानी ये नहीं है कि आपने पूरा दिन लगा के एक मूव निकालनी है, ठीक है, यू प्रॉब्ली गेट लाइक 15 मिनट्स फॉर द होल गेम, 15 मिनटों के अंदर अगर आपने पूरी पूरी गेम खेलनी है तो यू नीड टू मेक योर ओन टाइमिंग करेक्ट। जो लोग चेस जानते हैं उनको पता है कि बेसिकली एक क्लॉक होती है दोनों प्लेयर्स की और दोनों साइड पे लहदा होती है, और जो प्लेयर इतना टाइम लेता है उसको उसके हिसाब से उसका टाइम रिड्यूस होता जाता है, यहाँ तक कि यू बेसिकली रीच द टाइम कंट्रोल। टाइम कंट्रोल के ऊपर जो है वो फिर इट्स लाइक के बोर्ड पे कौन जीत रहा है वगैरह वगैरह। एनीवे, सो द थिंग हियर इज मोर लाइक यू कैन पेनलाइज फॉर टाइम कंट्रोल, दूसरे के पास टाइम है तो ही विल गेट एक्स्ट्रा मूव्स आफ्टर दैट, यहाँ तक उसका टाइम रन आउट ना कर जाए। एनीवे, सो हैविंग सेड दैट, गेम्स जो हैं उनको हमें कुछ स्पेसिफिक एल्गोरिथम्स चाहिए होंगे, ठीक है। अगर आप फॉर एग्जांपल एक इनकरेक्ट मूव बताते हैं तो जो टिपिकली आपने सर्च स्ट्रेटजीज देखी उसमें अगर कोई आप एक इनएफिशिएंट मूव ले भी लें, ठीक है, एक रॉन्ग या एक ह्यूरिस्टिक मूव ले भी लें, तो स्टिल इट्स काइंड ऑफ वर्क फाइन। इन पर्टिकुलर ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम्स होती हैं जहाँ हम ऑप्टिमाइज कर रहे होते थे तो वहाँ पर हम इनएफिशिएंट मूव्स भी कर रहे होते थे। गेम्स में वी कैन नॉट डू डैट, क्योंकि अगर आप गेम में एक सब ऑप्टिमल मूव लेते हैं, बुरी मूव लेते हैं, उस पर आपका ओपोनेंट आपको बहुत बैडली पेनलाइज करेगा, ठीक है, एंड विल सी डैट वाई डैट इज ट्रू, ठीक है। तो गेम प्लेइंग जो है ना, इट हैज़ बेसिकली स्पॉन्ड अ नंबर ऑफ वेरी इंटरेस्टिंग आइडियाज ऑन हाउ टू मेक द बेस्ट पॉसिबल यूज ऑफ टाइम, क्योंकि टाइम कॉम्प्लेक्सिटी टाइम बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, ठीक है। एनीवे, लेट्स मूव ऑन। अब अगला सवाल ये है कि इसकी प्रॉब्लम को फॉर्मुलेट कैसा किया जाए, गेम्स को कैसे फॉर्मुलेट कर सकते हैं, उसको डिस्क्राइब कैसे किया जाए। गेम में ये याद रखने वाली बात है, आपके पास हमेशा ऑफ कोर्स देयर आर टू एजेंट्स और टू प्लेयर्स, वन इज कॉल्ड मैक्स एंड अदर इज कॉल्ड मिन। मैक्स का क्या है, मैक्स इज द प्लेयर हु इज सिटिंग एट द टॉप, उसने मूव करनी है। अच्छा, ये अभी प्लानिंग फेज में है, हम एक्चुअल गेम नहीं खेल रहे हैं, हम इस वक्त एक पर्टिकुलर पोजीशन पे बैठे हुए हैं, वी आर सिटिंग इन अ पर्टिकुलर पोजीशन इन इनिशियल स्टेट जिसको मैं कहता हूँ, ठीक है। एंड दैट इनिशियल स्टेट इज उस पर एक प्लेयर की बारी है, लेट्स से मैक्स की बारी है। मैक्स ने डिसाइड करना है कि मैं नेक्स्ट मूव क्या करूँ कि जिससे मिन जो जब मिन मूव करे, ठीक है, और उसको मैक्सिमली जो है ना उसको फ़ायदा ना हो रहा हो, मतलब मिन जो मूव करेगा मेरे बाद, मैं अभी मैक्स ने एक मूव करनी है, इसके बाद मिन चलेगा, फिर दोबारा मैक्स की बारी है, तो टर्न बाय टर्न चल रही होती है। गेम क्या है, टर्न बाय टर्न है, मैक्स की बारी पहले है, फिर मिन की बारी है, फिर मैक्स की, फिर मिन की, यहाँ तक कि आप या तो गेम ख़त्म हो जाए या आप यू रीच अ सर्टेन एंड रीजन, ना आप किसी एक जगह पे पहुँच गए। ऑफ कोर्स गेम एंड होने के दो ही रास्ते हैं, बल्कि सॉरी तीन रास्ते हैं इफ आई मे करेक्ट माई सेल्फ। पहला रास्ता जो है वो ये है कि आप गेम जीत सकते हैं, दैट इज़ वन कंक्लूजन। द सेकेंड कंक्लूजन इज कि आप गेम हार सकते हैं, एंड इन मैनी गेम्स, जरूरी नहीं है सारी गेम में, लेकिन इन मैनी गेम्स दिस ऑल्सो अ पॉसिबिलिटी ऑफ अ ड्रॉ। जो तीसरी कंक्लूजन है जिस पर आप पहुँच सकते हैं वो ड्रॉ है। तो हर एंड स्टेट जो है, जो ट्री के एंड पे होगी, उसमें या तो आप गेम जीत चुके होंगे, या गेम हार चुके होंगे, या गेम ड्रॉ हो गई होगी, ठीक है। यही तीन पॉसिबिलिटीज हैं, इनके अलावा दिस नो अदर पॉसिबिलिटी। हाँ, अनलेस कि आपने कोई मिडिल मार्कर भी रखा हो गेम के अंदर, कुछ गेम्स ऐसी हो सकती हैं कि जिनमें लेट से कि आप पॉजिटिव 2 या पॉजिटिव 3 या पॉजिटिव 4, यानी कि आपको डबल विन्स या बोनस पॉइंट्स मिल रहे हैं, तो विन विद बोनस, विन विदाउट बोनस, सिंपल विन, विन विद यू नो लूजिंग बोनस और समथिंग वट एवर, आप उस फॉर्म में भी देखें तो वो फिर डिफरेंट स्टेट्स बनाई जा सकती हैं, लेकिन जेनेरिकली स्पीकिंग गेम में ये तीन ऑप्शन होती हैं। तो द बेसिक थिंग्स वैन यू आर गोइंग डिफाइन अ गेम फॉर्मली, उसमें एलिमेंट्स क्या क्या होंगे या क्या क्या चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी। द फर्स्ट थिंग इज द इनिशियल स्टेट, वो स्टेट कि जिसको आप इवेल्युएट करना चाह रहे हैं, यहाँ से आप स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं लूडो की बात करूँ, फॉर एग्जाम्पल जस्ट फॉर नाउ, लूडो ऑफ कोर्स इज डिपेंडेंट ऑन कपल ऑफ अदर थिंग्स, वो तो उसमें एक डाइस पे नंबर क्या आएगा, दूसरे एक डाइस पे नंबर क्या आएगा, एंड गोज टू लॉट ऑफ प्रोबेबिलिस्टिक वैल्यूज, बट फॉर सेक ऑफ सिंपलिसिटी लूडो की बात करते हैं। तो लूडो में करंटली कहाँ कहाँ गिठियाँ पड़ी हुई हैं, ठीक है, आपके जो डिफरेंट पीसीज हैं बोर्ड पे कहाँ कहाँ पड़े हुए हैं, ये जो एक सेटिंग है ना, ये सेटिंग एक आपकी इनिशियल स्टेट है। एंड नेक्स्ट इज योर ओन मूव, आपने अपनी मूव करनी है, आप नेक्स्ट नंबर पे कैसे बिहेव करना है, डू यू नीड टू
kill another person's piece or you know get a new piece out or whatever. आपकी अपनी strategy क्या होगी, वो जो वो state है उसको initial state कहते हैं, ठीक है. Secondly, we need to define our players. We need to define कि किस player की बारी है. Currently क्या min की बारी है, max की बारी है. Two players हैं, ज़्यादा players हैं तो of course then it's min one, min two, min max one, max two or whatever. आप उसको numbering कर सकते हैं. और मल्टीप्लेयर्स की स्ट्रेटजी थोड़ी सी डिफरेंट होती है, विल सी डैट इन इन मे बी बाय द एंड ऑफ दिस लेक्चर, और उसी में कुछ काम करेंगे. अच्छा, अब एक्शंस पे आ जाते हैं. द थर्ड इम्पॉर्टेंट थिंग इज एक्शन, यानी कि करंट स्टेट में क्या पॉसिबल लीगल मूव्स हैं, ठीक है. लीगल मूव क्या हो सकती है, अगर लूडो की बात करूँ उसमें लीगल मूव ये है कि एक जो नंबर आ रहा है, ठीक है, लेट सपोज के इट्स नॉट सिक्स, इट्स अनदर नंबर इज बिटवीन 1 to 5. तो लीगल मूव ये है कि आप अपनी गिटियों को कुछ या पीसेस को कुछ खास जगहों पे मूव कर सकते हैं. यू कैन नॉट मूव इट थ्रू आउट, ठीक है. जो खास मूवमेंट है पॉसिबल है वो लीगल एक्शंस हैं. अगर आपकी सारी गिटियाँ अंदर पड़ी हुई हैं, यू कैन नॉट पॉसिबली मूव देम, ठीक है. ओके, फिर सेकंड पॉइंट है हमारा रिजल्ट. सो द रिजल्ट हियर वुड बी दैट फॉर अ पर्टिकुलर एक्शन एस, एक्शन ए एक्चुअली, सो फॉर अ पर्टिकुलर एक्शन ए on play with by player S, what is the effect on the state. यानी कि आपने let's say if you get a 6 and you decide to move your piece out of the initial home board, then the result of your action is, or the new state would be, the resultant state would be the piece is out from the home state. अच्छा, एक और चीज़ जो इम्पॉर्टेंट पार्ट है जो फॉर्मुलेशन का, डेट इज़ द टर्मिनल टेस्ट. एंड टर्मिनल टेस्ट इज रियली इम्पॉर्टेंट बिकॉज इट बेसिकली मेजर्स डेट वी हैव रीच द एंड स्टेट. यहाँ पे जो हैं हम, वी हैव आइदर वन द गेम और वी हैव लॉस्ट द गेम और इट इज़ अ ड्रॉ, इट्स ओवर, ठीक है. सो द टर्मिनल टेस्ट इज ऑलवेज ट्रू व्हेन द गेम इज़ ओवर, एंड इफ इट इज़ नॉट ओवर, इफ इट कैन स्टिल बी प्लेड ऑन, इफ दिस इट इज़ टर्न ऑफ द अदर पर्सन, देन इट इज़ कॉल्ड फॉल्स, ठीक है. तो ऑल स्टेट्स वेयर द गेम हैज एंडेड और कॉल्ड टर्मिनल स्टेट्स. टर्मिनल टेस्ट के नतीजे में जो स्टेट्स आएंगी वो टर्मिनल स्टेट्स कहलाएंगी. ओके, अनदर इम्पॉर्टेंट फंक्शन इज और द फॉर द फॉर्मुलेशन इज द यूटिलिटी फंक्शन, विच डिस्क्राइब्स दैट द इफेक्ट ऑफ अ पर्टिकुलर स्टेट, इट डिफाइंस द स्टेट, और उसके जो है वो ये बताता है कि पे ऑफ कितना, यूटिलिटी कितनी है, फ़ायदा क्या है. सो द यूटिलिटी फंक्शन, जिसको हम ऑब्जेक्टिव फंक्शन या पे ऑफ फंक्शन भी कहते हैं, डिफाइंस अ फाइनल न्यूमेरिक वैल्यू फॉर अ गेम दैट एंड्स इन टर्मिनल स्टेट एस फॉर अ प्लेयर पी, ठीक है. तो यू विन द गेम, यू गेट पॉजिटिव 1. फॉर एग्जाम्पल यू ड्रॉ द गेम, यू गेट मे बी अ हाफ और समथिंग, ठीक है. एंड इफ यू लूज द गेम, यू गेट 0 और -1, हाउएवर यू वांट टू से, ठीक है. एंड लाइक आई सेड बिफोर, सम गेम्स हैव अ वैरायटी ऑफ वाइड वैरायटी ऑफ पॉसिबल आउटकम्स. And the payoff in, for example, the backgammon may range from 0 to plus 192 because it has got different outcomes. तो आप उसी हिसाब से अपनी टर्मिनल स्टेट्स की यूटिलिटी वैल्यू डिफाइन कर सकते हैं. देन कम्स द कॉन्सेप्ट ऑफ जीरो सम गेम, ठीक है. जीरो सम गेम क्या है कि बेसिकली जिसका टोटल जो सम है ना, टोटल पे ऑफ है, ठीक है, वो ज़ीरो होना चाहिए. अगर आप जीतते हैं तो दूसरा हारता है, ठीक है. अगर आप हारते हैं तो दूसरा जीतता है. अगर ड्रॉ होता है तो दोनों को बराबर पॉइंट्स मिलते हैं. तो इस तरह की जो है ना गेम्स को हम जीरो सम गेम्स कहते हैं. लेकिन जीरो सम गेम का मतलब ये नहीं है कि उसका सम जो है वो ज़ीरो आना चाहिए, ठीक है. इसका बेसिक मीनिंग जो है वो ये है कि सारे का सारा जो टोटल सम है ना, हमेशा वो कॉन्स्टेंट रहना चाहिए, सेम रहना चाहिए. यू विन और यू लूज और यू ड्रॉ, वट एवर हैपन्स, जितनी मर्जी ऑप्शंस आएँ, ओवरऑल सम इफ़ यू एड द यूटिलिटी वैल्यू ऑफ योर सेल्फ एंड ऑफ योर ओपोनेंट, डेट सम शुड ऑलवेज बी ज़ीरो. तो हम गेम्स को जीरो सम गेम्स भी कहते हैं. एनी वे डेट्स काइंड ऑफ एन इंटरेस्टिंग थिंग. ओके, तो गेम ट्री क्या है? गेम ट्री इज सिंपली जिसमें आप करंट स्टेट, उसके पॉसिबल एक्शंस और उसके बाद जो नई स्टेट आती है उसको आप वहाँ पर डिफाइन कर देते हैं, ठीक है. एंड यू कीप ऑन डूइंग इट अंटिल यू रीच द टर्मिनल स्टेट एंड डेट्स द एंड ऑफ द गेम. फॉर एग्जाम्पल आपको यहाँ पर एक टिक टैक टो का ट्री देख रहे हैं आप. ये पार्शियल गेम ट्री है. दिस इज जस्ट अ गेम ट्री इन विच यू कैन सी दैट इट इज़ अ टर्न ऑफ द मैक्स टू प्ले. मैक्स स्टार्ट्स, इनिशियल स्टेट इज एम्प्टी स्टेट, यू गॉट एन एब्सोल्युटली एम्प्टी स्क्वेयर्स, नो के नो स्क्वेयर्स एम्प्टी हैं.
and max can put a cross on any of these 9 possible values. Max jahan pe jin 9 pe put karega, as you can see here, theek hai, at this particular position yahan pe max kahin bhi put kare, jahan bhi put karega uske min ki bari hai. Min is going to put an O at any of these places. So if we take the example of just this square, theek hai, to isme max has put an cross at the top left corner. और अब मिन की बारी है. मिन कैन पुट जीरो एट एनी ऑफ द रिमेनिंग 8 प्लेसेस. तो इसके नीचे आपके 8 ब्रांचेस हैं, वो कहीं भी डाल सकता है. इफ़ इट पुट्स एट द फर्स्ट वन, लेट सपोज, इसके बाद फिर दोबारा मिन की बारी, मैक्स की बारी है, और मैक्स जो है वो क्रॉस डाल सकता है एट एनी ऑफ दी 7 एम्प्टी स्पेसेस. उसके बाद 7 नीचे ब्रांचेज हैं, एंड सो ऑन द सर्कल कंटिन्यूज अनटिल आप किसी एंड पे, किसी स्टेट पे, टर्मिनल स्टेट पे पहुंच जाते हैं. टर्मिनल स्टेट पे क्या है, फॉर एग्जांपल हेयर इफ आई टेक दिस स्टेट, इफ दिस इज द स्टेट दैट वी रीच, वी सी दैट the min player has won the game. तो max के लिए the utility is -1. अच्छा, ये आप एक draw का scenario है. तो in this particular scenario जो कि game draw हो रही है, the utility is 0 and this is the utility for basically if we draw the game and this utility for max player. इसी तरह अगर जीत जाते हैं तो +1 है utility, ठीक है. अच्छा, अब इससे हमें सीखने को क्या मिल रहा है, गेम ट्री और सर्च ट्री में डिफरेंस क्या है. गेम ट्री और सर्च ट्री में डिफरेंस ये है कि अगर मैं तमाम स्टेट्स निकालूं, ठीक है, मतलब आई कंटिन्यू टर्मिनल स्टेट्स और सब कुछ देखूं, तो व्हाट आई अंडरस्टैंड इज टिक टैक टो की गेम है. टिक टैक टो की गेम में अगर उसकी हम बात करें तो वो बहुत छोटी सी गेम है, बिकॉज यू पुट अ क्रॉस समवेयर, देन देयर आर 8 पोजीशंस फॉर ईच ऑफ द पोजीशंस, ठीक है, एंड फॉर ईच सम इट गोज ऑन फॉर ईच ऑफ द 8 पोजिशन जहाँ पे आप मिन ने डाला है, मैक्स विल हैव अ चॉइस ऑफ 7 डिफरेंट पोजिशन एंड सो ऑन विल कंटिन्यू. तो ओवरऑल देखा जाए तो इट कम्स अप टू 9 फैक्टोरियल डिफरेंट गेम ट्रीज, ठीक है. और उसमें अगर गेम ट्री में बात 9 फैक्टोरियल की, तो 9 फैक्टोरियल का मतलब ये है कि बेसिकली 362,880 टर्मिनल नोड्स होंगे. लेकिन अगर चेस की बात करें तो देर आर बेसिकली ओवर 10^40 नोड्स. सो द गेम ट्री इज़ बेस्ट थॉट ऑफ एज अ थ्योरेटिकल कंस्ट्रक्ट, जिसको हम फिजिकली ज़ाहिर रियलाइज़ कर ही नहीं सकते. तो हम गेम ट्री इज़ लाइक समथिंग जो कि आप टॉप से स्टार्ट करते हैं, उसके एंड तक जाते हैं, हर यूटिलिटी वैल्यूज टर्मिनल नोड्स तक जाते हैं, ठीक है. दैट्स अ मेजर थिंग, दैट्स अ गेम ट्री. ऑन द अदर हैंड एक सर्च ट्री क्या है, सर्च ट्री ये है कि जिसमें आप हर नोड को फुल एंड तक एक्सपेंड नहीं करते, बल्कि यू माइट यूज़ ए ह्यूरिस्टिक. जिस तरह के अगर मैं बात करूँ टिक टैक टो में, टिक टैक टो में हमें ह्यूरिस्टिक की जरूरत नहीं है, वी कैन एक्चुअली सर्च द एक्चुअल गेम ट्री, ठीक है, फॉर गेटिंग ईच मूव. लेकिन अगर आप बात करें लेट्स से चेस की, तो चेस में यू कैन नॉट एक्सप्लोर ईच एंड एवरी मूव. स्पेसिफिकली जब एक मूव से इफ़ यू मेक अ मूव एंड यू मूव बैक, इट माइट बेसिकली रिपीट इटसेल्फ. तो वो जो है एक लूप उसमें एग्जिस्ट करे, एक सर्कल एग्जिस्ट करे, विच इज़ नॉट गुड. एनीवे सर्च ट्री जो है ना, वो सिंपल ये करता है कि वो लोअर ब्रांचेस को, इट हैज़ जनरली अ हाइट मेंशन, और उस हाइट से ज़्यादा वो नीचे, उस डेप्थ से ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा वो. फॉर एग्जांपल अगर 10 प्लाई ट्री है, तो उसने 10 डिफरेंट मूव्स के बाद उसने काइंड ऑफ ह्यूरिस्टिक लगाकर आपको एक वैल्यू निकाल देनी है, इफ़ इट्स नॉट डिटरमिनल, इफ इट इज़ नॉट रीच द टर्मिनल स्टेट विद इन दोज 10 मूव्स ऑफकोर्स, ठीक है, उसके बाद गेम ही खत्म हो जाती है. तो एनी वे सर्च ट्री जो है उसमें आप कुछ नहीं करते, आप सुपर इम्पोज करते हैं उसको फुल गेम ट्री के ऊपर, उसमें से कुछ पोर्शन रख लेते हैं, ठीक है. यू नीड टू अंडरस्टैंड वी यूज दिस टर्म सर्च ट्री फॉर अ ट्री दैट इज सुपर इम्पोज ऑन द फुल गेम ट्री एंड एग्जामिन एनफ नोट्स टू अलाउ प्लेयर टू डिटरमिन व्हाट मूव टू मेक. तो उसमें लिमिटेड नंबर ऑफ नोट्स सिर्फ देख रहे हैं, सारे नोट नहीं देखे जाएंगे, दैट्स द ओनली डिफरेंस, ठीक है. ऑफकोर्स डेप्थ लिमिटेड है, गेम ट्री में गो डाउन टू डेप्थ ऑफ लेट से 100 नोड्स, लेकिन जो सर्च ट्री होगा वो शायद लेट से 10 नोड्स करेगा, उसके बाद वो ह्यूरिस्टिक वैल्यूज को यूज़ करता हुआ कुछ वैल्यू दे देगा. अच्छा, अब गेम्स के अंदर आपने ऑप्टिमल डिसीजंस कैसे लेने हैं, यहाँ पे एक अजम्पशन मैं आपको बता दूँ. आपने हमेशा एज्यूम ये करना है कि जो आपको ओपोनेंट है ना, ही इज गोइंग टू प्ले ऑप्टिमली, ही इज गोइंग टू प्ले टू द बेस्ट ऑफ हिज लेवल, ही इज प्लेइंग परफेक्टली फाइन. इफ दैट इज ट्रू दैट योर ओपोनेंट इज प्लेइंग परफेक्टली, देन what would be your strategy? तो इस assumption के साथ, अच्छा, there's of course another point here. Even if your opponent is not playing perfectly, let's say he's making up a mistake,
then you will get either the same result as what you have kind of expected, or you'll get a better result than what you were expecting. तो उसमें आप फायदे में रहोगे, नुकसान में नहीं जाएंगे. अगर आप ये ज्यूम करें कि अगला जो है वो बहुत अच्छा खेल रहा है, ठीक है, अगला परफेक्टली खेल रहा है, इस एजम्पशन के साथ आपने कैलकुलेट करना है कि व्हाट इज गोइंग टू बी योर स्ट्रेटजी एंड व्हाट इज द मैक्सिमल ऑप्टिमल वैल्यू दैट यू कैन गेट इन दिस पर्टिकुलर गेम. ठीक है, अच्छा, सो द स्ट्रेटजी इज रियली सिंपल. मैं डायरेक्ट आपको फिगर से समझा देता हूँ एंड दैट वुड वे इट वुड बी बेटर. यहाँ पे आपको एक ट्री गिवन है. द ट्री इज अ टू प्लाई गेम ट्री. टू प्लाई इसलिए कहते हैं, हर प्लेयर की बारी को हम प्लाई कहते हैं. सो मैक्स की बारी है, दिस इज वन प्लाई. मिन की बारी, दिस इज सेकंड प्लाई. और ये नीचे आपको जो दिए हुए यहाँ पे टर्मिनल वैल्यूज दी हुई हैं. ठीक है, फॉर एग्जांपल दिस पर्टिकुलर नोड है टर्मिनल वैल्यू ऑफ 3, दिस पर्टिकुलर नोड है टर्मिनल वैल्यू ऑफ 12, दिस पर्टिकुलर नोड है टर्मिनल वैल्यू ऑफ 8. ठीक है, और मैक्स इस टर्म में अगर देखा जाए, एक्चुअली मैक्स ने चूज करना है. मैक्स के पास जो है वो तीन डिफरेंट ऑप्शन हैं. वी डोंट नो द वैल्यूज हेयर एट द मोमेंट एट द स्टार्ट ऑफ द एल्गोरिथम. मैक्स मोस्ट ऑप्टिमली कौन सी वैल्यू सेलेक्ट कर सकता है, वी डोंट नो. ठीक है, तो स्ट्रेटजी बड़ी सिंपल सी है. मैक्स पहले कहता है कि मुझे जो है ना अपने जो तीनों चिल्ड्रन नोड हैं, इट हैज गॉट 3 चिल्ड्रन नोड्स, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ ईच नोड, प्लीज टेल मी डैट. एंड और आप जो वैल्यू बताओगे उसमें से मैं बेस्ट वैल्यू चूज करके आई पुट इट अप द ट्री. दैट इज हाउ मैक्स वर्क्स. उसको तीन नोड्स चाहिए, तीन चिल्ड्रन नोड्स चाहिए, उसमें से बेस्ट वैल्यू उठानी है, उसको ऊपर पुट इन कर देना है. ऑन द अदर हैंड मिन क्या कहता है, मिन कहता है कि अगर इफ यू वांट टू आस्क मिन बी के लिए क्या, बी नोड के लिए क्या सिलेक्ट कर रहा है, तो बी नोड के लिए उसके पास तीन ऑप्शंस हैं, क्योंकि उसके नीचे आप देखें तो टर्मिनल नोड्स हैं. टर्मिनल नोड्स पे ऑलरेडी यूटिलिटी वैल्यू कैलकुलेटेड होती है. उसके बाद यूटिलिटी वैल्यू जिनमें चॉइस कर सकता है वो 3, 12 और 8 में से उसने चॉइस करना है. रिमेंबर मैक्स मैक्सिमाइज कर रहा है, बढ़ाना चाह रहा है, मैक्सिमम वैल्यू चूज करना चाह रहा है. मिन मिनिमम वैल्यू चूज करना चाह रहा है. तो मिन क्या करेगा, सबसे पहले बी के लिए इट्स गोइंग टू चूज the minimum value out of 3, 12 and 8, which is 3. So it chooses 3 for the as the value of B. Similarly, it chooses the minimum value between 2, 4 and 6 for the node C. And in the node C, as you can see here, the minimum value between 2, 4 and 6 is 2. Similarly, for node D, it chooses the minimum between 14, 5 and 2. And here again, the resultant is 2 for the node D. अब मैक्स के पास चॉइस है, सिंस नाउ इट इज वी नो द वैल्यूज फॉर बी सी एंड डी. मैक्स इज गोइंग टू चूज द मैक्सिमम बिटवीन 3, 2 एंड 2, विच इज 3. सो द वैल्यू फॉर नोड ए इज गोइंग टू बी 3. अब आप इसमें ये देख लें कि व्हाट इफ मिन मेक्स अ मिस्टेक एंड डज नॉट चूज द मिनिमम हेयर. सो लेट्स से चूज इज 8 फॉर एग्जाम्पल. ठीक है, सो दैट्स अ बैड मूव. And in this particular bad move, automatically the value chosen here would be 8, 8, 2 and 2. The answer for A would either be equal to 3 or greater than 3. In this case, Zaira has 8, 2 or 2 mein choice hai, so we choose 8, which is better. So utility value improve kar liye. So a bad move will only improve the utility value. Ye aapne yaad rakhna hai, theek hai? But the assumption would be ki main ye galti nahi karega. Mathematical comparison hai, it's easy to compare. मिन हमेशा जो है ऑप्टिमल वैल्यू, ऑप्टिमल मूव, ये सारी जो यहाँ पर रिप्रेजेंट हो रही है, दीज आर ऑल मूव्स दैट अ प्लेयर इज गोइंग टू टेक. उसमें ऑप्टिमल मूव जो है वो 3 की बन रही है इन दिस पर्टिकुलर स्ट्रेटजी. तो अब अगर हम आ जाएं थोड़ा सा एल्गोरिथम की तरफ, ठीक है, मिनीमैक्स किसी एक स्टेट की अगर आपने ढूंढनी है तो वो क्या होगी. इट विल द मिनीमैक्स फॉर अ पर्टिकुलर स्टेट इज आइदर गोइंग टू बी द यूटिलिटी वैल्यू इफ इट्स अ टर्मिनल स्टेट. अगर आप टर्मिनल स्टेट पे हैं, टर्मिनल टेस्ट पास कर रहे हैं, तो देन इट विल बी द एग्जैक्ट यूटिलिटी वैल्यू. अगर आप ऊपर देखें, सो द मिनीमैक्स वैल्यू फॉर दिस नोड इज 3, क्योंकि ये टर्मिनल स्टेट है, दिस इज द एंड स्टेट. ठीक है, अदरवाइज इट विल बी ऑफ ऑल द पॉसिबल एक्शन दैट आर अवेलेबल टू यू. सो इन दिस केस फॉर एग्जाम्पल मैक्स हैड 3 पॉसिबल एक्शन, बी सी एंड डी. ठीक है, तो मैक्स कैन चूज एनी वन ऑफ द 3 स्टेट्स. एंड उनमें से कौन सी चूज करेगा, इट विल चूज द वन दैट मैक्सिमाइजेस इट्स यूटिलिटी वैल्यू. अगर प्लेयर मैक्स है तो इट विल चूज द मैक्सिमल वैल्यू. अगर प्लेयर मिन है, इट विल चूज द मिनिमम ऑफ द नोड्स ऑफ ऑल द पॉसिबल एक्शंस. तो बहुत सिंपल सा इसका फॉर्मूला है एंड टू इम्प्लीमेंट इट इज ऑल्सो वेरी सिंपल. सो लेट अस अप्लाई दीज डेफिनेशन टू द गेम ट्री. अब उसको उसी को आप गेम ट्री में अप्लाई करके देखें जिस तरह मैंने किया और करते जाएं. तो टर्मिनल वैल्यू है, टर्मिनल वैल्यू इटसेल्फ वापस आ जाती है, अदरवाइज वो फिर यूटिलिटी वैल्यू को कैलकुलेट करके उसको प्रोपोगेट करता रहता है.
अच्छा गेम में ये याद रखना है कि आप स्टार्ट कर रहे हैं मैक्स से, ठीक है, यू आर स्टार्टिंग फ्रॉम मैक्स एंड यू गोइंग डाउन द ट्री. तो इनिशियली मैक्स इज गोइंग टू, जब आप मैक्स से पूछेंगे कि कैन यू कैलकुलेट द मैक्सिमम वैल्यू फॉर नोड ए, मैक्स विल ऑलवेज से दैट येस आई कैन बट फर्स्ट प्रोवाइड मी द वैल्यूज फॉर माई चिल्ड्रन नोड्स बी सी एंड डी. अच्छा बी सी एंड डी की वैल्यू क्या से है, एदर दे हैव टू बी टर्मिनल नोड्स, तो वो सिंपली उसकी वैल्यू रिटर्न हो जाएगी. इफ इट इज नॉट टर्मिनल देन इट इज द मिन दैट इज गोइंग टू कैलकुलेट द वैल्यूज फॉर नोड बी सी एंड डी. इन दिस केस वो टर्मिनल नहीं है बी सी एंड डी, सो ऑटोमेटिकली मिन इज गोइंग टू कैलकुलेट दोज वैल्यूज. वैल्यूज कैलकुलेट करेगा, वो कैसे कैलकुलेट करेगा, इट्स गोइंग टू चेक इटसेल्फ कि क्या बी टर्मिनल नोड है, सॉरी बी के चिल्ड्रन हैं और बी के चिल्ड्रन का टर्मिनल नोड्स हैं, टर्मिनल नोड्स हैं तो सिंपल उनसे वैल्यू ले लेगा, अदरवाइज वो फिर मैक्स को कॉल करेगा कैलकुलेट द वैल्यूज फॉर द अंडरलाइंग चिल्ड्रन एंड सो ऑन. तो प्रोसेस कंटिन्यूज. तो इफेक्टिवली डेप्थ फर्स्ट सर्च ही है, डेप्थ फर्स्ट सर्च है, तो अगर डेप्थ एम तक जाते हैं और बी लीगल मूव्स हैं, हर एक ब्रांचिंग फैक्टर बी है, तो आपका जो कॉम्प्लेक्सिटी है बिग ऑफ बी टू द पावर एम बनता है. डेप्थ फर्स्ट सर्च की तरह ही इसकी जो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी है वो बिग ऑफ बी बी एम बनती है एंड सो ऑन थिंग्स कंटिन्यू. ठीक है, तो फंक्शन जो है वो मिनी मैक्स का वो डिसीजन वो आपको बेसिकली एक्शन रिटर्न कर रहा है, या आपको कोई इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा एज इट इज, कि अगर मिनी मैक्स डिसीजन एक स्टेट पे आपने लेना है तो वो दिस इज द कॉलिंग फंक्शन. ठीक है, और वो ज़ाहिर है मैक्स की बारी है तो वो मैक्स कॉल करेगा. वो मैक्स कैसे करेगा, जितने पॉसिबल एक्शन हैं वो अपने मिनिमल वैल्यू नीचे से लेगा चिल्ड्रन की और उससे जो रिजल्ट आ रहे हैं उससे मिनिमल वैल्यू एंड द एल्गोरिथम कंटिन्यूज. ठीक है, मिन वैल्यू कैसे आएगी, मैक्स वैल्यू कैसे आएगी, मैक्स वैल्यू ऐसे आती है कि आपने मैक्स वैल्यू यूटिलिटी वैल्यू जितने चिल्ड्रन, अगर टर्मिनल टेस्ट है ट्रू हो रहा है तो सिंपली यूटिलिटी वैल्यू रिटर्न कर दें, अदरवाइज स्टार्ट विद द मिनिमल पॉसिबल वैल्यू. मैक्स की बारे में आप मिनिमल पॉसिबल वैल्यू माइनस इन्फिनिटी से स्टार्ट करेंगे और फिर जितने आपके पास पॉसिबल एक्शन है, जितने आपके चिल्ड्रन बनते हैं, ठीक है, उस स्टेट के, उन सब की वैल्यूज़ निकालें और उसमें से मैक्सिमल वैल्यू चूज़ करके पुट इन करते जाएं. माइनस इन्फिनिटी आप इसलिए सेट कर रहे हैं कि जो भी पहला चाइल्ड आएगा उसकी वैल्यू माइनस इन्फिनिटी से ज़्यादा होगी, सो ऑटोमेटिकली आपकी यूटिलिटी वैल्यू से रिप्लेस होती जाएगी. एंड देन अगर वो वाकई मैक्स है तो वो ही रहेगी, अगर मैक्स नहीं है तो वो रिप्लेस हो जाएगी इन अ लेटर स्टेप. सिमिलरली फॉर मेन, लेकिन बिल्कुल ऑपोजिट है, द इनिशियल वैल्यू दैट यू चूज इज द पॉजिटिव इन्फिनिटी, द हाइस्ट पॉसिबल वैल्यू, और ज़ाहिर है उससे कम वैल्यूज होंगे उससे रिप्लेस होता जाएगा, इट वर्क्स एब्सोल्युटली फाइन. तो ये उसका बेसिक एल्गोरिथम है. अच्छा अब इस लैब में तो बेशक अल्फा बीटा प्रूनिंग की बात हो रही है, बट आई कवर इट इन द इन सेपरेट लैब. इन द नेक्स्ट लैब हम अल्फा बीटा प्रूनिंग पे बात करेंगे. मैं यहाँ पे सिर्फ एक छोटी सी प्रॉब्लम आपको बता देना चाहता हूँ. ये एल्गोरिथम जो बहुत सिंपल है, ईजिली रन हो जाता है, वी डोंट हैव इशूज विद दिस. But what I want you to learn is what happens जब हम दो से ज़्यादा players खेल रहे होते हैं against each other. Ludo की example थी, Ludo में अगर चार players खेल रहे हैं एक दूसरे के खिलाफ, so that is going to be a different scenario altogether. और उसमें what I would recommend is कि इस lecture का यहाँ तक जो part है that is absolutely clear, मतलब आपने algorithm देख लिया, आप you can probably go and फाइंड इट्स इम्प्लीमेंटेशन इन पाइथन एंड सी के कैसे इम्प्लीमेंट किया, उसको रन करके आप बिल्कुल कर सकते हैं. बट वट आई रियली वॉन्ट टू डू इज़, मैं इसके साथ जो है ना जो मल्टीप्लेयर ऑप्शन हैं, यानी कि आपने मिनीमैक्स एल्गोरिथम ही अप्लाई करना है, लेकिन इन द केस वेयर मोर देन टू प्लेयर्स आर प्लेइंग अगेंस्ट ईच अदर, ठीक है, तीन या तीन से ज़्यादा प्लेयर्स हैं जो एक दूसरे के खिलाफ खेल रहे हैं, तो उसमें स्ट्रेटेजी क्या होगी, उसमें जो यूटिलिटी वैल्यू है वो कैसे रिप्रेजेंट होगी, ठीक है, और आप किस चीज़ को मैक्सिमाइज करेंगे. उसमें मैक्स और मिन तो हम यहाँ इसलिए एक ही वैल्यू चूज़ करते हैं क्योंकि दो प्लेयर्स में वी डू हैव कम्प्लीटली ऑपोजिट ऑपरेशंस ना. यू हैव गॉट द ऑपरेशन ऑफ मैक्सिमाइजिंग, दैट्स वन वे, एंड द ऑपोजिट ऑफ दिस ऑपरेशन इज टू मिनिमाइज. तो ये दो ऑपोजिट ऑपरेशंस हैं, लेकिन तीन ऑपोजिट ऑपरेशंस जो है वो एग्जिस्ट नहीं करते, कम्प्लीटली डिफरेंट ऑपरेशंस जो तीनों एक दूसरे के बिल्कुल ऑपोजिट हों. तो इस वजह से इन केस वी हैव गॉट थ्री और मोर प्लेयर्स, हम ये स्ट्रेटजी यानी सिंपल एक वैल्यू को मैक्स और मिन नहीं कर सकते, बल्कि इंस्टेड अब हम क्या करेंगे, हर प्लेयर के लिए एक डिफरेंट नंबर रखेंगे और हर प्लेयर सिर्फ अपनी चीज़ को मैक्सिमाइज करने की कोशिश करेगा, ठीक है. सो ऑल यू नीड टू डू इज इंस्टेड ऑफ हैविंग अ सिंगल वैल्यू जिसको आप मैक्सिमाइज और मिनिमाइज कर रहे हैं,
in a multiplayer game with, and by multiplayer here I mean actually more than two players, three players or more than three players who are playing against each other, उस game में हर player की अपनी utility value होगी और हर player सिर्फ और सिर्फ अपनी बारी को maximize करने की कोशिश करेगा, अपनी turn को maximize करके वो बारी वो return करेगा अपने से पिछले player को, वो फिर उसके पास जो options आई हैं वो उसको maximize करने की कोशिश करेगा उसमें अपनी utility को खाली, and similarly the process continues until आप root node पे नहीं पहुंच जाते। तो ये जो algorithm है ये मैंने बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है, आई थिंक इन लेक्चर 6.2। आपने इस लेक्चर के साथ जो अभी आपको ये डेमो दे रहा हूँ विद दिस लेक्चर विद दिस लैब सेक्शन, आई रियली रिकमेंड कि आप लोग खुद जाकर लेक्चर 6.2 को देख लें गौर से, 6.2 के इन पर्टिकुलर वो वाला पोर्शन जिसमें कि मैंने डिस्कस किया है मल्टीप्लेयर वाला ऑप्शन, यू नीड टू गो एंड डिस्कस सी दैट पर्टिकुलर प्रॉब्लम, एंड वंस यू आर एबल टू सी द मल्टीप्लेयर ऑप्शन एंड द इम्प्लीमेंटेशन एंड अंडरस्टैंड इट कम्प्लीटली एज वेल एज ऑफ कोर्स फॉर द टू प्लेयर्स प्रॉब्लम एज वेल, आई स्पेसिफिकली रेफर यू टू द क्वेश्चन क्यू ए सेशन में एक जो क्वेश्चन था जिसका मैंने बहुत डिटेल आंसर किया है ऑन द सेम प्रॉब्लम ऑफ द मिनीमैक्स एल्गोरिथम वर्क्स फॉर मल्टीप्लेयर्स, जरूर उसके साथ कंजक्शन में देखें। तो आपने दो लेक्चर्स देखने हैं, मैं आई कैन टेल यू 6.2 में, आई जस्ट ड्रॉप इट आउट, 6.2 में आप यू कैन बेसिकली द फर्स्ट थिंग इज 6.2 अगर मैं आपको दिखा दूँ क्विकली, आई थिंक इट शुड वर्क आउट, लेक्चर्स आप देख सकते हैं, उसका जो यूट्यूब पे लिंक है आई विल अटैच दैट विद दिस वीडियो। यहाँ पे आप ये जो इनिशियल पोर्शन है इसमें हाउ द मिनीमैक्स एल्गोरिथम इज अप्लाइड फॉर टू प्लेयर्स, मैक्सिमाइजर और मिनिमाइजर है, सी दिस पार्ट आई थिंक। अच्छा, देन द नेक्स्ट पार्ट इज दिस वन, ऑप्टिमल डिसीजन फॉर मल्टीप्लेयर गेम, एक्सटेंड द मिनीमैक्स आइडिया टू मल्टीप्लेयर और थ्री प्लेयर्स, ठीक है। तो उसमें आप देख लें हर एक अपना यूटिलिटी फंक्शन है और वो कैसे चूज हो रहा है, दिस इज इन अगेन 6.2 में मैंने कम्प्लीटली इसको एक्सप्लेन किया हुआ है, ऑल्सो इन द क्यू ए सेशन आपको ये इसकी डिटेल मिल जाएगी, दोनों के लिंक्स मैं साथ साथ पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। तो ये दोनों पोर्शन आपने देखने हैं और तभी आप कर सकते हैं। क्यू ए सेशन की अगर बात करूँ, आई थिंक आई हैव द वीडियोज और पेस्टेड ऑन यूट्यूब, ठीक है, एंड दिस इज बेसिकली आई थिंक ये वो वीडियो लेक्चर है। सो द क्वेश्चन कि आपने इसको एक्सटेंड कैसे करना है और वगैरह वगैरह, ठीक है। डेट तो वर्जन सेकंड नोड सेकंड यूटिलिटी वैल्यू और सेकंड यूटिलिटी वैल्यू में उसको जो वैल्यू मिल रही है 2 और 1 में कंपैरिजन है, सो इट हैज टू बी 1 टू 6। ये लेक्चर आप जाकर जरूर देख लीजिएगा, दैट्स माय रिकमेंडेशन, एंड विद दैट आई थिंक जो 6.2 का ये पोर्शन, ये वाला पोर्शन स्पेसिफिकली एंड 6.2 लेक्चर इन जनरल एज वेल, यानी कि क्यूए सेशन का ये पोर्शन है 6.2 का वो देख लें, और जो मिनीमैक्स एल्गोरिथम की और डिटेल्स चाहिए और अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, ऑफ कोर्स आई वुड बिलीव कि आप थ्योरी में कवर करके आएंगे, सो आई एम गोइंग टू अपलोड इट प्रोबेबली सम टाइम बाय मंडे, लेक्चर में अपलोड कर दिया करूंगा, यू विल प्रोबेबली गेट क्लोज टू एटलीस्ट 24 आवर्स आपको मिलेंगे, जिससे पहले आपको लेक्चर मिल चुका होगा उसमें काइंडली ये लेक्चर देख लें, ताकि जब अरसलान आए अरसलान आपको सिर्फ एक्सरसाइज के क्वेश्चंस दे एंड ही विल बेसिकली हैव ओनली 2 आवर्स, अरसलान के पास भी ज़्यादा टाइम नहीं होगा, मेरे पास भी ज़्यादा टाइम नहीं होगा, विल ओनली गेट 2 आवर्स ऑफ सिंक्रोनस लेक्चर्स, उसमें यू डू द टास्क ऑन योर ओन और उसके बाद आप सबमिट कराएंगे और अरसलान उसको मार्क करेगा। अच्छा, जो टास्क सबमिशन है पहले हम पेयर्स में करते रहे हैं, आई थिंक वील कंटिन्यू इट इन पेयर्स, पेयर्स में आप लोगों की भी आसानी है और वो अरसलान जब टास्क सबमिट करवाएगा ही इज़ गोइंग टू टेक वाइवा और वट एवर ही डिसाइड्स, उसकी मर्जी है, आई एम नॉट गोइंग टू आस्क, वी माइट डिस्कस एंड वी माइट कम अप विद द स्ट्रेटजी फॉर यू गाइस लेटर ऑन, एट द मोमेंट अरसलान जो है इज गोइंग टू बी द गाय इन चार्ज। तो विद डैट आई विश यू ऑल द बेस्ट एंड आई होप डैट यू हैव बीन एबल टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट ऑफ मिनीमैक्स ऑफ एडवर्सरी रिसर्च टेक्निक्स एंड वाई दे आर यूजफुल इन AI। जो हमारा इनिशियल फेज था कि हमने जो हमारी लर्निंग है वी काइंड ऑफ वर्क ऑन दैट एंड आई होप यू आर एबल टू वर्क ऑन दिस ऑन योर ओन ऑन द एक्सरसाइज। थैंक यू।